हायर की सिंगल डोर का फ्रिज है 190 लीटर का, जहाँ पे कस्टमर को प्रॉब्लम हो रहा था। यहाँ पे जो हायर का फ्रिज में कूलिंग नहीं हो रहा है, डीप फ्रिज में। तो कूलिंग नहीं होने का प्रॉब्लम जो यहाँ पे बता रहा है कस्टमर, भैया 2 दिन से फ्रिज ऑन कर के रखा है लेकिन इसमें कूलिंग नहीं हो रहा है। तो हम जब चेक करके देखा, इसका थर्मोस्टेट तो बिल्कुल सही था, कुछ प्रॉब्लम नहीं था। इसका जब कंप्रेसर के पास गया है, वहाँ पर जाने के बाद हमको पता चला इसका जो रिले ओवरलोड था वो ख़राब हो गया है। तो वो हम चेंज कर देंगे। चेंज करने के बाद इसका जो कूलिंग है प्रॉपर तरीके से आएगा। आप लोग को हम वीडियो में दिखा रहा है इसका कौन सा चीज़ ख़राब हुआ था। तो आप देखिए इसका जो रिले ओवरलोड जो था वही इसका प्रॉब्लम है। तो आप लोग को बता दे रहा है, हायर की जो सिंगल डोर का फ्रिज होता है, अगर नॉन इन्वर्टर होता है, जिसमें रिले ओवरलोड लगा रहता है, जिससे कंप्रेसर चलता है, तो यही ख़राब हुआ था। ये हम देखिए नया लेके आ गया है। इसको पुराना जो हमारे हाथ में पुराना है, नया लगा दिया है अच्छा से। लगाने के बाद जो फ्रिज जो है प्रॉपर तरीके से चल रहा है, अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, सॉल्व हो गया प्रॉब्लम।